एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम आपके लिए लेके आए एक और नया वीडियो। गाइस, हमारा पिछला वीडियो था उसका साउंड क्वालिटी बहुत ही खराब था, तो हमने एक बोया का M1 माइक ऑर्डर किया, तो फाइनली हमारे पास आ गया है। तो अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसका अंदर क्या क्या है और इसका साउंड क्वालिटी कैसी है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं इसका कुछ बिल वगैरह, इसका प्राइस कुछ 704 रुपये आप लोग देख सकते हैं, इसका ओरिजिनल बिल। और इसका अंदर एक लेदर का बहुत ही बढ़िया पैकेज मिलता है। इसका हम बॉक्स के अंदर कुछ यूज़र मैनुअल है, आप लोग देख सकते हैं, और ज़रूरत है तो आप लोग पढ़ भी सकते हैं। और बॉक्स के अंदर कुछ कार्ड है, ये फाइनल हमको कोई ज़रूरत नहीं है। और देखते हैं असली मेन जो हमारा जो पैकिंग है लेदर का, उसके अंदर क्या क्या है। शानदार और अच्छे तरीके से कंपनी वालों ने पैकिंग किया है। तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं ये बोया का जो मेन माइक है, और कुछ 3.5 mm जैक है, और इसका जो वायर है काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है, और इसका बोया का तरफ से 20 फीट तक दिया है। तो इसके अंदर और भी कुछ है, आप लोग देख सकते कुछ इस तरह का होता है, तो मुझे नहीं पता ये क्या है। और एक एडाप्टर है, और कुछ मेटल का एक क्लिप है जो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं हमारा जो अनबॉक्सिंग है वो टोटली कंप्लीट हो गया है। और चलिए इसका टेस्ट लेते हैं हम। चलिए हमारा जो स्मार्टफोन है उससे हम रिकॉर्ड करते हैं पहले। तो देखिए इसका साउंड क्वालिटी कैसे है विदाउट माइक्रोफोन से। चलिए स्टार्ट करते हैं और इसका साउंड क्वालिटी कैसी है, तो साउंड के सुनने के बाद आप लोगों को पता चलेगा। आप लोग देख सकते हैं और सुन भी सकते हैं इसका जो साउंड है आप लोग विदाउट माइक से कैसे होते हैं। और इस बार हम ट्राई करेंगे माइक से। हमारा जो बोया का M1 है उससे हम ट्राई करेंगे, उसका साउंड क्वालिटी कैसे है आप लोग देखते रहिए। तो चलिए सुनते हैं जो बोया का M1 है उसका साउंड क्वालिटी कैसी है। तो हमारा बाइक स्टार्ट करो। आप लोग सुन सकते हैं जो बोया का M1 का साउंड क्वालिटी कैसी है, आप लोग इसका प्रूफ आप लोग देख सकते। चलिए हम इस एपाची को चलते हैं और देखते हैं एपाची का साउंड क्वालिटी कैसा है। आप लोग सुन सकते हैं इसका साउंड क्वालिटी। आप लोग वीडियो को एंड तक